एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान पक्षर बड़ खबर सामना को आसी अर्थात पाणीपाग विभाग जनित विशेष सूचना सामना को आसी वर्तमान जहाँ सूचना मिली आसंता सकाल 7 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार आशंका रही गंजाम गजपति रायगढ़ कलाहांडी नवरंगपुर कोरापुट मालकानगिरी जिले में ऑरेंज जोन जारी कर आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र तेबे एही सब जिला को अधिकरू अधिक मात्रा वर्षा और पवन बिजुली घड़घड़ी सहित अधिकरू अधिक मात्रा क्षतिकारक हो पारे ताहा नहीं वीडियो संपूर्ण अपडेट पाई पारि पूर्व वीडियो को गोटे लाइक करंतु चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को नोटिफिकेशन ऊपर ऑन रखंतु जहाँ फल लेटेस्ट वीडियो पाणीपाग जनित विशेष सूचना आम चैनल रे पाई परिबे। चलंतु लेट न करी खबर ऊपर नजर पकाइबा। 23 तारिख रे आउ एक लघुचाप बंगोपसागर सक्रिय अवताप प्रभाव सारा राज्य रे जारी रही वर्षा विशेषकर दक्षिण ओडिशा रे किछि स्थान रे प्रबल अति प्रबल वर्षा होईछि। गत 24 घंटा रे मालकानगिरी चित्रकोंडा रे सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड करा जायछि। दक्षिण ओडिशा को वर्षा उड़ुबुड़ करुथिबा बेले आउ 3 दिन पर बंगोपसागर आसुछि एक लघुचाप। बंगोपसागर सक्रिय अवताप ओडिशा रे उपकूल अतिक्रम करबा सह 12 घंटा रे मध्ये यह क्रमशः दुर्बल हेबो। हेले एहार प्रभाव राज्य रे विभिन्न स्थान रे तुहाकु तुहा वर्षा जारी रहिछि। विशेषकर दक्षिण ओडिशा रे किछि स्थान रे प्रबल अति प्रबल वर्षा होईछि। लगाण वर्षा जारी रहितिबारु तळिया अंचल रे पानी पसिछि। आसंता काली सकाळ पर्यंत 7 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार आशंका रही गंजाम गजपति रायगढ़ कलाहांडी नवरंगपुर कोरापुट मालकानगिरी जिले में ऑरेंज जोन जारी कर आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र सेहीपरि प्रबल वर्षा आशंका थिबा कंधमाल नयागढ़ खर्दा कटक अनुगुल ढेंकानाल बैद सोनपुर बलांगीर बरगढ़ नुआपड़ा जिला को येलो जोन जारी कर गत 24 घंटे मालकानगिरी चित्रकोंडा रे सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड कर दक्षिण ओडिशा को वर्षा उड़ुबुड़ करुथिबा बेले आउ 3 दिन पर बंगोपसागर आसुछि आउ एक लघुचाप। एहार प्रभाव रे उत्तर ओडिशा रे प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही एपरिक बनिया स्थिति उपजिबा आशंका रही। एहीपरि पाणीपाग जनित विशेष सूचना पाइबा पई आम सहित एहीपरि भाव रे जोड़ी हेकि रुहंतु। ता पूर्वरु आपनकु अनुरोध वीडियो को लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करंतु। देखाबा आउ एक लेटेस्ट मुख्य खबर सहित।